which is visible on the screen just as a clutch plate, a flywheel, a clutch cover, diaphragm spring, throwout bearing, and the last one is a pressure plate. See, at the bottom, the diagram is written over there, okay? Means the entire diagram is a diagram of a single plate clutch. To the left of this diagram, there is a existence of the engine. And to the right of this diagram, there is existence of the gearbox. It means that a single plate clutch is a mean. It is a medium to connect a engine speed to the gearbox speed. Or we can also call as to get a speed of the engine to the gearbox, we have to use a clutch plate, or you can simply call it as a clutch. Whenever you want to apply a clutch, it means the shaft of the engine is to be get connected with the shaft of the gearbox by means of clutch plate. Means this engagement and disengagement of the clutch helps to connect the engine shaft and the gearbox shaft. Whenever you want to change the speed of the bike or the automobile four-wheeler, you have to take the help of the transmission system that we call as a gearbox. This transmission system or the gearbox helps to vary the speed of the entire vehicle by means of a single plate clutch and the gearbox. Gearbox helps to give the variable number or variable speed, and this speed is to be achieved or possible with the help of clutch only. It means that engine speed is to be achieved by a gearbox through a single plate clutch or simply plate clutch. So this is the requirement of the single plate clutch or clutch plate. Let us see what are the different elements or what are the application or how this plate clutch behaves. Okay, from the diagram which is visible on your screen, it is a diagram of single plate clutch. Towards the left of this diagram, there is a engine, and towards the right of the diagram, there is a transmission system that we called as a gearbox. Let us see first element is a flywheel. Second element of the clutch is a clutch plate. Third element of the single plate clutch is a pressure plate. Fourth element of a single plate clutch is a throwout bearing. Fifth element of the single plate clutch is called as the diaphragm spring, and the last is a clutch cover, which is covers the entire single plate clutch. From the video, we have seen entire clutch plate is covered with the clutch cover. Now, what is the entity or the element that is included in the clutch cover? Remains as a diaphragm spring, throwout bearing, pressure plate, clutch plate, and the last one is a flywheel.
स्पीड. सी ऑन द सेकंड डायग्राम यू कैन ऑल्सो हैव अ लुक ऑन द थर्ड डायग्राम. द क्लच प्लेट विल बी लुक लाइक अ थर्ड डायग्राम टुवर्ड एक्सट्रीम टुवर्ड योर राइट साइड जस्ट लाइक अ डिस्क डीवीडी. क्लच प्लेट इज जस्ट लाइक अ डीवीडी एंड दिस डायग्राम टुवर्ड्स द लेफ्ट हैंड साइड इज अ क्लच एंटायर क्लच सिस्टम. पूरे क्लच सिस्टम में क्लच प्लेट कैसे दिखती है. इट इज जस्ट लुक लाइक अ डीवीडी विच इज विजिबल ऑन योर राइट हैंड साइड. गॉट इट. इट हैज अ रेडियस इनर रेडियस आर आई. इट हैज अ आउटर रेडियस आर ओ. एंड इफ देर इज अ फ्रिक्शन एग्जिस्ट ऑब्वियसली वेन एवर देर इज अ एंगेजमेंट ऑफ द क्लच मीन्स अ स्पीड गेट ट्रांसफर फ्रॉम द इंजिन टूवर्ड्स द गियर बॉक्स देर इज ऑलवेज अ एग्जिस्टेंस ऑफ द फ्रिक्शन एंड दैट फ्रिक्शन इज शोन बाय अ हैश लाइन बाय अ सर्कुलर डायग्राम विच इज विजिबल ऑन योर स्क्रीन बाय हैशिंग डेल्टा आर. इट इज हैविंग द विड्थ. जैसे कि क्लच जैसे कि डीवीडी डीवीडी पे अगर डीवीडी खराब हो जाती है तो उस पर लाइनिंग दिखती है. दैट लाइनिंग इज नथिंग नथिंग बट अ फ्रिक्शन लाइनिंग. क्लच प्लेट अगर खराब होता है तो इट विल बी सीन एज अ डेल्टा आर. इट विल बी सीन एज अ डेल्टा आर. गॉट इट. एट द सेंटर आर आई डिस्क जैसी होती है उसका इनर रेडियस होता है आर आई. इट इज हैविंग द आउटर रेडियस आर ओ. इफ देर इज अ फ्रिक्शन फ्रिक्शन हैविंग द वेट डेल्टा आर. ओके जस्ट एग्जैक्टली सेम एज योर डीवीडी. डीवीडी खराब होती है तो उस पर लाइन दिखती है. जो लाइन अभी है वो क्यों पूरा सर्कल में है क्योंकि इट इज हैविंग अ रोटेशनल मोशन. दैट्स वाई द फ्रिक्शन गॉट अ रोटेशनल कर्व. सी एट द मिडल फिगर यू विल हैव अ क्लच प्लेट सिंगल प्लेट क्लच और क्लच डिस्क इज इट एग्जैक्टली एट द सेंटर. बिना कलर किया जो दिख रहा है दैट इज अ क्लच प्लेट. गॉट इट. नाउ टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड एंड टुवर्ड राइट हैंड साइड यू आर एबल टू सी अ स्मॉल स्ट्रिप दैट इज कॉल्ड एज अ एस्बेस्टॉस लाइनर विच हेल्प्स टू क्रिएट अ फ्रिक्शन इन सिंगल प्लेट क्लच. एग्जैक्टली एट द मिडल फिगर एंड मिडल फिगर के भी सेंटर में आप देखिए एट द टॉप देर इज रिटन ओवर देयर सिंगल डिस्क और अ प्लेट. गॉट इट. एक प्लेट रहती है सर्कुलर प्लेट है. साइड व्यू में दिखेगा तो आपको ऐसा दिखेगा. फ्रंट व्यू से देखोगे तो आपको डिस्क जैसे दिखेगा. देखो सेकंड फिगर और थर्ड फिगर मिडल फिगर और राइट फिगर देखो क्लियरली. इट विल बी लुक लाइक एग्जैक्टली सेम. वन इज द फ्रंट व्यू अनदर इज द साइड व्यू. गॉट इट. नाउ टुवर्ड अ प्लेट क्लच टुवर्ड द एक्सट्रीम राइट एंड टुवर्ड द प्लेट क्लच इज ऑलवेज कवर्ड बाय अ एस्बेस्टॉस मटेरियल एंड दैट एस्बेस्टॉस मटेरियल इज शोन बाय द पिंक कलर. इट इज शोन बाय द पिंक कलर इन योर मिडल फिगर. सी इन द साइड व्यू फिगर इन द मिडल फिगर जो एरो दिखा है पांच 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 एरो दिख रहे हैं. लेफ्ट हैंड साइड में पांच पांच एरो दिख रहे हैं. सेम वे यू विल हैव अ एरो ऑन द राइट हैंड साइड बट इट इज नॉट विजिबल नाउ. इट इज नॉट सीन ऑन योर स्क्रीन. एग्जैक्टली दैट एरो शोज दैट देर इज अ प्रेशर ऑन द
देयर इज अ प्रेशर ऑन द क्लच प्लेट एंड बिकॉज ऑफ दैट प्रेशर देयर इज अ क्रिएशन ऑफ द फ्रिक्शन लाइनिंग एंड फ्रिक्शन लाइन इज शोन बाय अ सर्कुलर डिस्क हैविंग द विड्थ डेल्टा आर. इट इज शोन बाय योर राइट हैंड साइड डायग्राम. मीन्स अ प्लेट क्लच इज कवर्ड बाय एस्बेस्टॉस मटेरियल ऑन आइदर साइड. एक प्लच प्लेट क्लच होती है, सर्कुलर होती है वो. उसके लेफ्ट हैंड साइड में भी एस्बेस्टॉस मटेरियल होता है, राइट हैंड साइड भी एस्बेस्टॉस मटेरियल होता है. और ये मटेरियल इसलिए यूज करते हैं ताकि फ्रिक्शन हो व्हेन देयर इज एंगेजमेंट ऑफ द क्लच जस्ट बिकॉज ऑफ द प्रेशर अप्लाइड. जब प्रेशर अप्लाइड होता है तो ये सिंगल प्लेट क्लच क्या होती है, एंगेज होती है. एंगेज होने से क्या होता है, इंजन का शाफ्ट गियर बॉक्स के शाफ्ट के साथ कनेक्ट होता है. कैसा होता है, इंजन का शाफ्ट गियर बॉक्स के साथ कनेक्ट होता है. और वो फ्रिक्शन क्या होता है, जो मोशन स्पीड टॉर्क इंजन का है वो किसको जाता है, गियर बॉक्स को जाता है. और फ्रिक्शन किसकी वजह से होता है, फ्रिक्शन की वजह से क्या होता है वो, कि एंगेजमेंट होता है, एंगेज होता है और इंजन का शाफ्ट गियर बॉक्स के शाफ्ट के साथ कनेक्ट होता है. और उसके लिए क्या जरूरी है, क्लच प्लेट जरूरी है. क्लच प्लेट जरूरी है यानी क्या जरूरी है, क्लच प्लेट के ऊपर में जो एस्बेस्टॉस मटेरियल जो दिख रहा है वो जरूरी है. दैट इज कॉल्ड एज द लाइनर ऑफ द क्लच प्लेट विच प्रोवाइड द फ्रिक्शन. अंटिल एंड अनलेस देयर इज अ नो फ्रिक्शन इट इज नॉट पॉसिबल टू एंगेज द इंजिन शाफ्ट विद द गियर बॉक्स शाफ्ट. लेट अस सी व्हाट इज द सेकेंड टर्म्स इन द सिंगल प्लेट क्लच. व्हाट इज द सेकेंड टर्म, इट इज जस्ट लाइक अ डायफ्राम स्प्रिंग. इट इज शोन बाय अ ब्लू लाइन. ब्लू लाइन होती है, दिख रही है आपको ब्लू लाइन ऑन द लेफ्ट फिगर, ब्लू लाइन डायफ्राम स्प्रिंग. इफ यू वॉन्ट टू सी द एक्सप्लोडेड व्यू ऑफ द डायफ्राम स्प्रिंग वी कैन हैव सी डायफ्राम. सी हाउ इट एंगेज एंड डिस. डायफ्राम स्प्रिंग इज जस्ट लाइक अ सर्कुलर स्प्रिंग. इट इज विजिबल ऑन योर लेफ्ट हैंड साइड, डायफ्राम स्प्रिंग. गॉट इट. व्हेन इट इज टू बी गेट प्रेस by means of the pressure applied from the right hand side, it will get a vertical. It will get a vertical. ये डायफ्राम स्प्रिंग आपको राइट हैंड साइड से कर्ल लेके बताया है. अगर ये डायफ्राम साइड, ये डायफ्राम स्प्रिंग, ये जो स्प्रिंग है अगर सीधी होती है तो वो क्लच क्या होता है, एंगेज पोजीशन में होता है. और ये ऐसी बेंड होती है जैसे कि ये दिख रही है तो वो क्लच डिसएंगेज पोजीशन में होता है. तो अगर वो स्ट्रेट है तो देखो आपको सेकंड फिगर में दिखता है, इट इज विजिबल ऑन योर स्क्रीन. द डायफ्राम स्प्रिंग इज एग्जैक्टली स्ट्रेट वन, ऑलमोस्ट स्ट्रेट इन द एंगेज पोजीशन. ये स्ट्रेट कब हो रहा है, उसको हम राइट हैंड साइड से प्रेस करोगे तो इट बिकम अ स्ट्रेट. राइट हैंड साइड से सेंट्रल में इसको प्रेस करोगे, हु विल प्रेस दिस डायफ्राम स्प्रिंग, कौन प्रेस करता है, कब प्रेस होती है, इट विल बी प्रेस जस्ट बाय द एप्लीकेशन ऑफ
ड्राइवर, ड्राइवर जब क्लच लगाने का होता है, ड्राइवर को जब क्लच प्रेस करना होता है, अगर फोर व्हीलर में आप देखोगे, फोर व्हीलर में क्लच व्हील एट द फुट साइड, इट इज टू बी प्रेस बाय मीन्स ऑफ फुट ऑफ द ड्राइवर। तो देखो ये फिगर में आपको दिखता है, सी द थ्रो रॉड बेरिंग, थ्रो रॉड बेरिंग दिख रहा है आपको, थ्रो रॉड बेरिंग, थ्रो रॉड बेरिंग से होते हुए एक लीवर सो जो नीचे जा रहा है, थ्रो रॉड बेरिंग से होते हुए एक लीवर नीचे जा रहा है। डबल सर्कल ड्रॉ किया उसने, डायग्राम के ऊपर लिखा हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड के डायग्राम के ऊपर लिखा है, दैट लीवर इज अ क्लच लीवर, इट इज टू बी प्रेस बाय द ड्राइवर इन द फोर व्हीलर, इट विल बी प्रेस बाय द ड्राइवर। अगर वो पैर से उसको प्रेस करता है, नाउ दिस डायग्राम शोज दैट द क्लच इज इन एंगेज पोजिशन बिकॉज द ब्लू लाइन इज अ वर्टिकल लाइन, ब्लू लाइन इज अ वर्टिकल लाइन। ये क्लच प्लेट कैसी है, शो हो रही है, इट इज टू बी प्रेस। ये जो पेडल दिख रहा है डायग्राम के ऊपर में, जो पेडल दिख रहा है डबल सर्कल वाला, जो इट इज प्रेस बाय द ड्राइवर फुट, ड्राइवर अगर उस पे पैर रखेगा, नीचे से पैर रखेगा, तो वो क्या होगा, डायाफ्राम स्प्रिंग क्या होगी, स्ट्रेट हो जाएगी। पैर अगर निकाल लेगा तो डायाफ्राम स्प्रिंग क्या होगी, इट विल बी रिमेन्स एज अ दिस पोजिशन, कैसी पोजिशन दिखेगी वो, इट विल बी रिमेन्स एज अ कर्ड पोजिशन, कर्ड पोजीशन में देखेगी। कर्ड पोजीशन में कौन से पोजीशन में देखेगी, ये वाले पोजीशन में देखेगी, देखो डिसएंगेज पोजीशन में। अगर एंगेज पोजीशन में है, ये मिडल वाला डायग्राम, ये कौन सा डायग्राम है, ये मिडल वाला डायग्राम, नाउ दिस क्लच इज इन एंगेज पोजीशन, इट मींस दैट वी आर ट्रांसफरिंग द इंजिन स्पीड टूवर्ड्स द गियर बॉक्स। गियर इज अ ट्रांसमिशन सिस्टम विच वी हैव टू वैरी द ऑटोमोबाइल स्पीड ऑफ द इंजिन विद द हेल्प ऑफ क्लच। जैसे ही नाउ अज्यूम कीजिए कि ये जो दिख रहा है आपको डबल सर्कल में, जो दिख रहा है नीचे में डायग्राम के ऊपर में, जिसके सेंटर में ब्लू सॉरी पिंक कलर का है, इस पे ड्राइवर ने क्या किया है, पैर रखा है, पैर रखा है, इसका मतलब है वो क्लच क्या हो रहा है, एंगेज पोजीशन में है। इसके वजह से ये जो डायफ्राम स्प्रिंग क्या है, आपको स्ट्रेट दिख रही है, कैसी दिख रही है, स्ट्रेट दिख रही है। जैसे ही ये क्लच प्लेट ड्राइवर पैर हटा देगा, तो क्या होगी, थ्रोट बेरिंग कैसा होगा, इट विल बी मूव टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड, थ्रोट बेरिंग क्या होगी, इट विल बी ट्रू मोवर्ड्स द राइट हैंड साइड एंड इट विल हैव दैट डायफ्राम स्प्रिंग विल हैव अ कर्वेचर पोजिशन। वो कैसा कर होगा, इट विल बी कर लाइक कॉनकेव पोजीशन, कॉनकेव पोजीशन में कर होगा, वो कैसा कर होगा, कॉनकेव पोजीशन में ये क्या होगा, ये थोड़ा पीछे जाएगा, ब्लू लाइन कैसे जाएगी, पीछे में जाएगी एंड इट विल टेक अ शेप, ये कैसी शेप लेगी, इट विल टेक अ शेप ऑफ एग्जैक्टली दिस। पीछे लगने के साथ डायफ्राम स्प्रिंग अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया, पीछे चलेंगे, दिख रहा है आपको डायफ्राम स्प्रिंग। बाकी के दो फिगर मत देखो, सेकंड फिगर, मिडल फिगर एंड एक्सट्रीम राइट फिगर मत देखो, आपको क्या देखना है, सिर्फ लेफ्ट वाले फिगर देखो, गॉट इट। अगर जैसे ही पेडल पे पैर रखता है,
पेडल पे पैर रखता है तो यू विल हैव अ सेकंड फिगर। वो ये सेकंड फिगर जो दिख रहा है आपको, ये सेकंड फिगर कौन सी है? ये वाली सेकंड फिगर है, देखो लेफ्ट हैंड साइड में, कलर वाली लेफ्ट हैंड साइड में ये आपकी सेकंड। नाउ दिस क्लच इज इन एंगेज पोजिशन। जो क्लच प्लेट है इट इज शोन बाय द डार्क येलो कलर एग्जैक्टली एट द सेंटर विल बी दिस इज योर क्लच प्लेट। वो आपको जो सेकंड में बताया वो क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट को एंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट के लिए क्या जो यूज हो रहा है? ब्लू कलर का डायफ्राम स्प्रिंग हो रहा है और इट इज ऑपरेटेड बाय मीन्स ऑफ थ्रो आउट बेरिंग। थ्रो आउट बेरिंग को ऑपरेट कौन कर रहा है? ड्राइवर कर रहा है। किससे ऑपरेट कर रहा है? फोर व्हीलर से। अज्यूम करूंगा कि फोर व्हीलर में है, फुट ऑपरेटेड है, ऑपरेटेड है, नीचे से उसको प्रेस कर रहा है। जो ब्लू कलर का सर्कल दिख रहा है नीचे में आपको डायग्राम के ऊपर में, उस पर पैर रखा तो वो पैर रखे इट दिस इज इन एंगेज पोजिशन। लास्टली प्रेशर प्लेट क्या होता है? प्रेशर प्लेट क्लच प्लेट के साथ कनेक्ट होता है और इंजन का शाफ्ट गियर बॉक्स के साथ कनेक्ट होता है और इंजन की स्पीड गियर बॉक्स को मिलती है और यू कैन चेंज द स्पीड ऑफ योर ऑटोमोबाइल बाइक ऑटोमोबाइल व्हीकल। यू कैन आइदर रिड्यूस द स्पीड टू रीचिंग टुवर्ड द फर्स्ट गियर और यू कैन इंक्रीज द स्पीड रीचिंग टुवर्ड द फाइनल गियर दैट इज अ फोर्थ गियर फिफ्थ गियर और मे बी सिक्स्थ गियर। एट लास्ट वी कैन सी सिंगल प्लेट क्लच इज बेसिकली अ मैकेनिज्म विच ट्रांसमिट द मोशन टॉर्क पावर फ्रॉम द इंजिन टुवर्ड्स द गियर बॉक्स। इट बेसिकली कंसिस्ट ऑफ अ क्लच प्लेट, यू कैन ऑल्सो कॉल्ड एज अ डिस्क प्लेट और सिंपली यू कैन कॉल्ड एज अ क्लच हुज बोथ साइड इज कवर्ड विद द फ्रिक्शन मटेरियल कॉल्ड एज एस्बेस्टॉस विच इज शोन बाय द पिंक हैशिंग लाइन। ओके व्हेन द पेडल इज प्रेस डायफ्राम स्प्रिंग विल एक्सर्ट अ एक्सियल फोर्स एंड दिस स्प्रिंग गेट स्ट्रेट विच हेल्प्स टू एंगेज अ फ्लाईव्हील विच हेल्प्स टू एंगेज अ इंजिन शाफ्ट विथ अ गियर बॉक्स शाफ्ट एंड द टॉर्क मोशन एंड द पावर इज टू बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम द इंजिन साइड टूवर्ड द गियर बॉक्स साइड। इन दिस वे वी हैव फिनिश अ सिंगल प्लेट क्लच। Thank you.